खांसी सर्दियों के दिनों में एक बहुत बड़ी समस्या बन चुकी है। चाहे वो बच्चा हो, बड़ा हो या माताएं हो, कोई भी इस समस्या से बच नहीं पाया है। सबको इसके चपेट में है। पर मात्र ये 3 उपाय करके आप पुराने से पुराना खांसी हो चाहे बलगम हो, इसे एकदम आप निजात पा सकते हैं। और लास्ट में मैं एक ऐसा काढ़ा बताऊंगा जिससे आप 100% आप इसे छुटकारा पा सकते हैं। तो आपको क्या करना है, तो सुबह सुबह आप आदत डालें गर्म पानी सेवन करने का। दूसरा चीज़, अगर आप दूध वाला चाय पीते हैं तो उसको आप छोड़िए और लेमन टी, हाँ, आप नींबू का चाय पीना शुरू कीजिए। और तीसरा उपाय क्या है, आप काढ़े का पूरे सर्दी भर सेवन कीजिए, चाहे वो बच्चा हो, माताएं हो या बुजुर्ग हो। और इस काढ़े के बारे में जानने के लिए आप मेरे चैनल पर ज़रूर विजिट करें।